तीखा गाठिया बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 250 ग्राम बेसन लिया है। इसमें स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, और आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए हम मीडियम डो तैयार कर लेंगे। अब हमारा डो रेडी है। अब हम चकली का मशीन ले लेंगे और इसे तेल से ग्रीस कर लेंगे। और इसमें गाठिया की रिंग हम लगा लेंगे। अब हम आटे में से लुए बनाकर मशीन में भर लेंगे। अब हम मशीन को बंद कर लेंगे। अब हम इसे गरम तेल में लो टू मीडियम फ्लेम पर डीप फ्राई करेंगे। और ये देखिए हमारा तीखा गाठिया एकदम रेडी है। अब हम इसे सर्विंग प्लेट में निकाल लेते हैं।